मनी प्लांट को घर के बाहर लगाने से बचें। आर्थिक स्थिति को नजर लग सकती है। लताएं तरक्की का प्रतीक है, इसलिए उन्हें ऊपर की तरफ चढ़ा कर रखें। ध्यान रखें, पौधा जमीन से न छुले। ऐसा होना रुकावटें और अनावश्यक खर्च दर्शाता है। मनी प्लांट को गिफ्ट न करें, क्योंकि ऐसा करने से आप सकारात्मक ऊर्जा को घर से बाहर भेज देते हैं। नॉर्थ ईस्ट में रखने से घर में लड़ाई झगड़े का माहौल बन सकता है। साउथ ईस्ट में लगाने से आर्थिक स्थिति में सुधार लाता है। प्लास्टिक बॉटल्स को शुभ नहीं माना जाता है, उसमें लगाने से बचें। आगे भी ऐसी जानकारी मिलने के लिए फॉलो करें।